आपके पास भी मेहरान गाड़ी है और रास्ते में बंद हो जाती है और अगर आप परेशान हो जाते हैं, आपके पास मैकेनिक अवेलेबल नहीं है और आपने फ्यूज़ वगैरह भी चेक कर रही हैं, आपकी मीटर के अंदर जो लाइटें हैं वो भी नहीं आ रही, मैं आपको दिखाता हूँ। ये गाड़ी भी रास्ते में बंद है और ये परेशान है। अभी इनके पास तो मैकेनिक अवेलेबल नहीं था। अगर आपके पास नहीं है और आप बारिश में या इमरजेंसी में हैं तो आप इस मेहरान को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी बग़ैर मैकेनिक के। तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसके मीटर में कोई लाइट नहीं ऑन, यहाँ देखें इसमें कोई भी लाइट ऑन नहीं है। ये देखें मैं इसकी चाबी ऑन कर रहा हूँ, ना ये सल्फ मार रही है और ना ही इसकी लाइटें आ रही है। मैंने इसकी फ्यूज़ वगैरह नीचे चेक की है लेकिन वो भी ठीक है, इसके अंदर कोई वायरिंग के अंदर फॉल्ट है। तो फिर हमने क्या करना है, तो फिर हमने एक वायर का टुकड़ा लेना है। ये देखें इस तरह का एक वायर का टुकड़ा लेना है ये, और इस साइड से भी इसको छील लेना है और एक साइड इस साइड से भी इसको छील लेना है। अगर आपके पास वायर अवेलेबल नहीं, किसी ऐसी जगह में मौजूद है, तो आपने यहाँ पे जो हरन होते हैं तो इनकी आप तार निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम लगे हैं, इनकी तार निकाल सकते हैं। एसी की कोई तार आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर ये कुछ तारें जो होती हैं वो स्पेयर होती हैं, ये आप निकाल सकते हैं। जैसे ये देखें आप रिवर्स गियर की स्विच की तारें होती हैं, लाइट के एरिया की जो तारें, डिम लाइट की जो तारें होती हैं, या आपके जो बम्पर में जो डिम लाइट लगी बम्पर वाली, इनसे भी आप निकाल सकते हैं। तो उसके बाद आपने करना है कि छील लेना है, आपने तार किसी जगह से भी अवेलेबल कर लेनी है। उसके बाद आपने करना ये है, देखें ये 2012 मॉडल तक की जो मेहरान है, ये यूरो के बगैर जो सादी कार्बेटर वाली मेहरान है, ये तरीका आप मेहरान में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बुलान में भी। तो आपने करना क्या है, आपने जब तार ले लेनी है तो बैटरी के जो देखें प्लस है, प्लस के ऊपर आपने तार को लगाना है एहतियात से, आगे से किसी जगह से टच ना हो। आप पहले इस तरफ से लगा लें। अगर आपके पास ये रेजिस्टेंस लगी हुई है तो आप इसकी इस तरफ से लगाएंगे। अगर ये नहीं लगी हुई, बाज़ गाड़ियों में ये नहीं लगी होती, यहाँ पर ये तार कोई नहीं होती, यहाँ पर तार लगी होती है, रेजिस्टेंस तो लगी होती है, तार यहाँ पर आप लगाएंगे। यहाँ पर अगर ये लगी हुई है दोनों तारों तो यहाँ पर लगाएंगे। अगर यहाँ पर लगाने से स्टार्ट नहीं हो रही तो यहाँ पर आप लगा कर चेक करें। तो बाज़ क्योंकि ये मेहरान गाड़ी है, इसमें सुजुकी वाली बुलान वाली जो इग्निशन कोयल है वो लगी हुई है, तो आपके पास जो होगी मेहरान की अपनी कोयल लगी होगी। आपने करना क्या है, यहाँ से जमा से जो तार आप लगाएंगे प्लस से जो तार लगाएंगे, रजिस्टर लगी हुई है तो यहाँ पर लगाएंगे। अगर रजिस्टर बिल्कुल भी नहीं है मेहरान में, क्योंकि ओरिजिनल रजिस्टर नहीं आती, तो यहाँ पर आपने देखना है क्या, मैं आपको गौर से देख लें, यहाँ पर आपने देखना है, ये देखें ये वहाँ पर माइनस लिखा हुआ है, माइनस पे आपने तार नहीं लगानी, ठीक है। माइनस की जो तार है वो यहाँ पर आ रही है, ये देखें यहाँ पर इसके ब्रेकर पॉइंट पे आ रही है, ठीक है। ये पॉइंट पर इसके आपने कोई तार नहीं लगानी। यहाँ पर आपने ढूंढना है इग्निशन कोयल कोई भी होगी जो भी, यहाँ पर आपने जमा का निशान ढूंढ लेना है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, वो देखें ये नज़र आ रहा है आपको, ये निशान ढूंढ लेना है। बैटरी की तार आपने या तो यहाँ पर ऊपर से आप तार को छील लें या इसको हटा लें। ये तो सोल्यूशन टैब लगाई है, वहाँ पर नहीं लगी तो ये हटा लें, यहाँ पर लगा लें, या ये तार जो लगी है यहाँ पर लगा लें, क्योंकि बाज़ दफ़ा ये नहीं लगी होती, यहाँ पर तार डायरेक्ट लगाएं। मेहरान में 3 तारें होंगी, ठीक है। मेहरान में यहाँ पर एक तार यहाँ पर होगी, एक नीचे होगी। आपने देखना है कि जो माइनस है उसके ऊपर नहीं लगानी, बाकी जो 2 हैं उनमें से किसी एक के साथ भी आप लगा सकते हैं, तो गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो क्योंकि ये इग्निशन कोयल इसकी लगी है बुलान की, तो हम इसको तार यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। अच्छा देखें तार को देखें यहाँ पर इसके साथ मैंने अटैच कर दिया है, इसके वाइपर चलने लग गए और यहाँ पर इस तरफ से आपने इस तरह से अटैच कर लेना है। किसी जगह से भी आप कर सकते हैं, यहाँ पर छील के कर लें, सही मजबूती से लूज़ ना हो। तो उसके बाद इसके स्विच ऑन हो जाएगी। यहाँ पर देखें अगर ये यहाँ पर ऑन हो जाएगी, अंदर आपने स्विच देखना है। अगर गाड़ी सलफ आप बैटरी से मार रहे हैं तो अंदर से चाबी से सलफ मारे, तो अगर नहीं सलफ मारेगी तो फिर आपने कैसे स्टार्ट करनी है। मारो सलफ, अभी देखें इसको सलफ मारेंगे तो गाड़ी देखते हैं कि अंदर से सलफ मार रही है या नहीं। मारो ये देखिए अभी ये गाड़ी स्टार्ट होगी। अगर ये अंदर से सलफ ना मारे तो फिर आपने कैसे स्टार्ट करनी है, ये मैं आपको दिखा दूं। बंद करो। देखिए जब अंदर से आप गाड़ी को स्टार्ट कर लेंगे तो क्योंकि गाड़ी डायरेक्ट है तो वहाँ से अंदर से बंद नहीं होगी, आपको ये तार उतारनी पड़ेगी। अगर जब गाड़ी को आप बंद करेंगे, ये वाली तार आप उतारेंगे तब बंद होगी। तो मैं आपको दिखाने के लिए कि बाहर से आपने कैसे सलफ मारना, ये तार उतार के बंद करूँगा। तो ये वापस लगा देता हूँ। प्लास सब प्लास आपके पास प्लास हो या कोई तार हो, किसी चीज़ की भी मदद हो, यहाँ पर आप देखेंगे ये तार लगी हुई है ना, ये वाली जो सल्फ के साथ इस तरफ वाली जो तार लगी है, ये तार उतार कर भी आप टच कर सकते हैं। ये और ये दोनों आपस में आपने टच करनी है। यहाँ पर देखें मैं आपको दिखाता भी हूँ, डायरेक्ट सल्फ मारने के लिए ये वाली जगह और ये वाली कोई लोहे के साथ आपने ऐसे टच करनी है। देखें ये दोनों तारें आपस में आप जैसे ही जोड़ेंगे ये करंट नहीं मारती, ठीक है। इसमें कोई 12 वोल्ट करंट होता है, 220 वोल्ट का करंट नहीं होता, तो ये करंट नहीं लगता इससे। तो आप इस तरह से इसको सलफ मार के डायरेक्ट भी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर चाबी से सलफ गाड़ी ना मारे तो इस तरह से आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करके अपनी मंजिल तक जा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे
दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें। अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लें और पेज पर आप वीडियो देखने फॉलो कर लें।